ये देखिए भाइयों, मेरे मुर्गे फार्म है ये। मैंने यहाँ पे 50 मुर्गियाँ रखी हुई हैं और कुछ मुर्गे हैं इनमें। ये अभी 10-15 दिन में अंडे देने स्टार्ट कर देंगे। अभी बच्चे हैं ये देखिए। ये देखिए असील है। मैंने कुछ छोटे बच्चे भी इसमें रखे हुए हैं। देखिए ये देखिए। मैं इनको खुराक में गेहूँ, बाजरा, पालक, हरी सब्जियाँ सब डालता हूँ। ये देखिए धूप में कैसे बैठते हैं, कितना एंजॉय कर रहे हैं धूप में। देखिए मैंने इनको पालक डाला हुआ है, पालक को कितने अच्छे से खा रहे हैं। देखिए मैंने इसमें कुछ छोटे बच्चे भी डाले हुए हैं, 7-8 छोटे बच्चे डाले हुए हैं। देखिए आपको दिखाता हूँ। पूरा मस्ती में रहते हैं सब लोग। मेरे पास और भी बर्ड्स हैं, मैं आपको और बर्ड्स दिखाऊंगा जो बड़े हैं, जो कि अंडे देते हैं। और मेरा एक वीडियो और भी है जिसमें आपको मुर्गी अंडे देते हुए दिखाऊंगा कि मुर्गी कैसे अंडे देती है। लाइव दिखाऊंगा मैं आपको। सर्दियों में थोड़ा ध्यान रखिए कि इनको धूप वगैरह मिलती रहे, धूप में आराम कर सकें। हरा खाना, पत्तियाँ वगैरह सब मिक्स करके डालिए। गेहूँ, बाजरा, दाल, जो कुछ आपके घर पे है वो सब डालिए इनको। चावल, अच्छी खुराक रहती है इनकी, अच्छे ग्रोथ करता है। चलो शुक्रिया, फिर मिलते हैं आपसे।